أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ثم رددناه أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين. صدق الله العظيم. بغیر وقت ضائع کیے میں آنریبل وائس چیئرمین اسلام آباد بار کونسل جناب راجہ محمد علی محمد عباسی صاحب سے گزارش کروں گا تشریف لائیں اور سب ورڈز پارٹیسپینٹس نحمد و نصلی علی رسول کریم اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم محترم مصطفیٰ نواز کھوکر صاحب سینیٹر قیصر امام صاحب معزز ممبران بار کونسل کی یہاں تشریف فرما ہیں سیکرٹری ہائی کورٹ بار ایسوسیشن وائس پریزیڈنٹ ہائی کورٹ بار ایسوسیشن سب سے پہلے میں مصطفیٰ نواز کھوکر صاحب آپ کو ویلکم کرتا ہوں آن بیہاف آف دس بار کونسل اور آج آپ کو بلانے کا مقصد یہ تھا کہ آج ہمارا کنکلوڈنگ سیشن ہے یہ تھرڈ کمپلسری کورس ہے اور یہ ہمیں اسلام آباد بار کونسل نے یہ انیشیٹو لیا کہ پاکستان کی تاریخ میں سب پہلی بار کوئی بار کونسل اپنے نیو انٹرنٹس کو پروفیشن میں داخل ہونے سے پہلے کمپلسری ٹریننگ کورسز کے حوالے سے 12 لیکچرز ہم ان کو دیتے ہیں اور یہ سلسلہ اس سیشن کا گزشتہ 2 ہفتے سے جاری ہے آج یہ کنکلوڈنگ سیشن ہے اور اس سے پہلے ہمارے اسی طرح کے 2 سیشنز ہو چکے اور ان لوگوں نے ان بچوں نے یہ کمپلسری کورسز کمپلیٹ کیے یہ تھرڈ کورس ہے اور آج ہم نے آپ کو زحمت دی مصطفیٰ صاحب کو آپ جانتے ہیں ان کے بلاگ تبصرے ان کی سیاسی جو ان کا جو پوسچر ہے اس سے آپ واقف ہیں ان کی سٹیٹمنٹس جو ہے بالکل بلاگ اور بلا خوفت کہتے ہیں نا کہ رگب و رعایت یہ کرتے ہیں اور بہت اچھا لگا ہمیں کہ ینگ پالیٹیشین اور ہمیں مچ نیڈیڈ اس اسپرٹ کی اس خون کی اس طرح کے لوگوں کی ہمیں ضرورت ہے ہمارے پارلیمنٹ میں اور آج جو آپ کو ہم نے ان کو مدعو کیا اور آپ کو ہم ذرا آپ نے بہت اچھا لیکچرز بہت سارے کمپیٹنٹ لائرز یہاں آئے اپنے ایکسپرٹس تھے آپ نے اس کو انجوائے بھی کیا ہوگا آپ نے لرن بھی کیا ہوگا تو مصطفیٰ نواز کھوکر صاحب کا جو اسپیشلٹی ہے بینگ اے پالیٹیشین بینگ اے سینیٹر وہ گورنمنٹ کے ساتھ بھی انٹریکٹ کرتے رہے ان کا انٹرنیشنل ایکسپوجر بھی ہے اور ہیومن رائٹس کی جو کمیٹیز رہی ڈفرینٹ کمیٹیز پارلیمنٹ کی اس کے ممبر ہیں تو ان کا بہت اچھا ایکسپوجر ہے ہیومن رائٹس کے حوالے سے تو ہماری خواہش تھی کہ ہیومن رائٹس کے جو اپنے ان کے ایکسپوجرز ہیں ان کے جو اپنے ایکسپیرئنسز ہیں وہ آپ لوگوں سے وہ شیئر کریں اور ہیومن رائٹس جو ہے یہ بڑا ایک یونیک اور بڑا زبردست سبجیکٹ ہے ہماری بار کونسل کی کمیٹیز بھی موجود ہیں اس حوالے سے وہ بھی اپنا کام کریں گی اور کرتی رہتی ہیں تو اس حوالے سے جب آپ اس پروفیشن میں آئیں گے تو ایک الگ بڑا بھرپور سبجیکٹ ہے جس میں جو آپ کو سینسٹائز ہونا پڑے گا سینسٹائز ہونا چاہیے ہیومن رائٹس ایشوز کے حوالے سے پاکستان میں ہم نے دیکھا ہماری کورس کی بھی جو ٹریننگ ہے ہمارے کورس بھی ہیومن رائٹس کے حوالے سے سینسٹیو نہیں ہیں تو یہ ہمارے بچوں کو بھی سینسٹیو ہونا چاہیے اور آپ جو اس دہلیز پہ ہیں اس پروفیشن کی آپ کو بھی ہیومن رائٹس کے حوالے سے آپ کو علم ہونا چاہیے کہ وہ ہیومن رائٹس رائٹس کیا ہیں آپ کے اور اس کو پروٹیکشن یو آر دا کسٹوڈین اور سیف گارڈ کریں گے آپ کے رائٹس کو جو لوگوں کے رائٹس ہیں لائرز کا جو ہماری لیگل فریٹرنٹی کا
हमारा एक तो जो रोल है वो बिल्कुल हम इंसाफ की फरामी में हम रोल अदा करते हैं, लेकिन इससे अलावा एक जो रोल हमें बार काउंसिल एक्ट में नहीं दिया गया, जो बार काउंसिल रूल्स में नहीं दिया गया, वो हमारा एक रोल है जो हमें सोसाइटी को हम वो करते हैं, जो हम सोसाइटी को हम प्रोवाइड करते हैं, रोशनी देने वाला, लाइटनिंग करने वाला। और आपसे बेहतर और इस प्रोफेशनल लोग से बेहतर आइन को कोई नहीं जानता, ह्यूमन राइट्स को कोई नहीं जानता। तो ये हमारा एक एडेड है कि जाहिर है एक जो मासेस हैं और पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनके अपने एजेंडाज हैं, उनकी अपनी कमिटमेंट्स होती हैं या वो उनकी पार्टी पॉलिसीज होती हैं, और मुस्तफा नवाज खोकर साहब इस वन ऑफ देम कि शायद उस डिसिप्लिन में वो बात नहीं कर सकते थे जो उनको जो ये करना चाह रहे थे। तो उनके अपने मामलात हैं, उनकी अपनी चीजें होती हैं, पॉलिसीज हैं पॉलिटिकल पार्टीज की, लेकिन जो लॉयर्स कम्युनिटी है हमारी, वो मूवमेंट आपके सामने है, उसके पसे पंदर क्या था और उसकी हमें क्या अचीवमेंट्स हुई और क्या हमें उसके ड्रॉबैक्स है, छोड़ दीजिए इसको, लेकिन वो आपने लीड की। और ये पाकिस्तान की हिस्ट्री में हमेशा हुआ कि लीगल फ्रंटियर ने हमेशा कानून की कुबरानी के लिए, आईन की बालादस्ती के लिए, ह्यूमन राइट्स की प्रोटेक्शन के लिए हमने वे फॉरवर्ड किया, हम आगे आए, हमें लोगों को इसको प्रोटेक्ट किया। तो ये आपका रोल रहेगा बहसीत लॉयर के, बहसीत एक सिटीजन ऑफ द पाकिस्तान के। तो इस हवाले से इनके जो एक्सपोजर्स हैं, जो इनके एक्सपीरियंसेस हैं, जो इन्होंने पाकिस्तान से बाहर जो शेयर किया, और कानून क्या हैं जो हमारे ह्यूमन राइट्स के हवाले से, और कहां कहां हमें गवर्नमेंट जो वायलेट्स करती है, जो इदारे वायलेट्स करते हैं, जो बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस करते हैं, वो सारे उस हवाले से आज हम इनको जहमत दी। तो मैं गुजारिश करूंगा जनाब मुस्तफा नवाज खोकर साहब, सेंट्रल मुस्तफा नवाज खोकर को तशरीफ फरमा हूं और अपना जो लेक्चर है उसका आगाज करें। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। मोहतरम खेदम साहब, बादशाह साहब स्टेज पर बैठे हुए, मेरे दीगर कॉलीग दोस्त अहबाब, ऑफिस बेयरर्स ऑफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन एंड इस्लामाबाद बार काउंसिल, स्टूडेंट्स, यंग लॉयर्स, आप सब तमाम अहबाब, सबको अस्सलाम वालेकुम। बासी साहब ने मेरा तारुफ कराते हुए उन्होंने इस तरफ इशारा किया मेरी पॉलिटिकल पोजीशंस के हवाले से। आई स्टिल रिमेंबर द टाइम व्हेन आई जॉइंड इस्लामाबाद बार एसोसिएशन एज अ यंग लॉयर, जब आप लोग उनकी एज का था मैं, दिस इज बैक इन 2001। और सिंस देन अभी तक जो मेरा जो भी सफर गुजरा है पॉलिटिकल एंड अदरवाइज, इट्स बीन रफली ऑलमोस्ट 21-22 ईयर्स, उसमें मेरी जो एसोसिएशन है इस्लामाबाद बार से, जो मेरी यहाँ पर कचहरी के अंदर जो सीनियर्स थे उस वक्त, उनके साथ जो एक सोबत रही, उनसे जो सीखने का मौका मिला, एंड द ट्रेडिशंस दैट दिस बार इज बिल्ट अपॉन थ्रू आउट, एसोसिएशन विद दिस बार हैज बीन अ सोर्स ऑफ प्राइड फॉर मी। बार के इस सफर में जितना अर्सा मैंने प्रैक्टिस की, बहुत कुछ सीखने को मिला, और वो दौर ऐसा था कि जिसमें बहुत जल्दी बहुत तेजी से चीजें तब्दील हो रही थी। पाकिस्तान एक पॉलिटिकल ट्रांजिशन से गुजर रहा था, और उस ट्रांजिशन में द क्राउनिंग मोमेंट वाज व्हेन द लॉयर्स मूवमेंट टुक प्लेस, और उसमें इस्लामाबाद बार, इस्लामाबाद के जो वकला थे उनकी इस मुल्क में कॉन्स्टिट्यूशन की सुप्रीमेसी के लिए, इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी के लिए जो काविशें हैं, जो कोशिशें रहीं, वो किसी से ढकी चुकी नहीं है। वो सारी की सारी जो मूवमेंट थी उसमें सबसे अहम रोल अगर रहा तो वो यहां के वकला का रहा, आपके सीनियर कॉलीग्स का रहा, एंड वी सिंसियरली होप के उसके क्या उससे मिला, क्या उससे खोया, क्या पाया, ये डिबेट की बातें हैं, लेकिन सिंसियरली होप कि आप लोग जो अपने प्रोफेशन को इंशाल्लाह ज्वाइन करने जा रहे हैं, कि आप लोगों का भी सारा का सारा कैरियर डेडिकेटेड होगा टुवर्ड्स द सुप्रीमेसी ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, द इंडिपेंडेंस ऑफ द जुडिशरी एंड हाई मॉरल एथिक्स एज अ लॉयर, जो आपको एस्पाउज करने पड़े। तो आपके इस सफर में आई विश यू द बेस्ट ऑफ लक,
एंड उसमें आपको जो भी सपोर्ट चाहिए हो, आप यहाँ पर एक बड़ा अच्छा कल्चर है इस्लामाबाद बार्स में कि सीनियर्स हेल्प आउट करने की कोशिश करते हैं जूनियर्स को, उसमें यू हैव दैट हेल्प अवेलेबल टू यू. और अगर उसमें इफ देयर इज एवर एनीथिंग दैट आई एज योर फेलो मेंबर ऑफ दिस बार, इफ आई कैन एवर बी ऑफ एनी असिस्टेंस, तो माय डोर्स आर ऑलवेज ओपन टू यू. Human rights as a subject, being a lawyer, आपकी उसके साथ जो association है वो तो एक बहुत natural है. जो आईन का, हमारे constitution का जो जो बुनियादें हैं, अगर आप constitution को देखें, मैं तो उसको इस नजर से देखता हूं कि सारे का सारा जो constitution है उसकी जो बुनियाद है, जो pillars हैं उसके, वो आर्टिकल 8 से लेकर 28 तक है. आर्टिकल 8 से लेकर 28 तक इस मुल्क के सिटीजन्स को जो राइट्स अवेलेबल हैं, दे बिन लिस्टेड. बाकी उसके बाद की जो चीजें हैं कि नेशनल असेंबली का कॉम्पोजिशन क्या होगा, पैसेज ऑफ बिल्स का तरीकेकार क्या होगा, प्रोविंशियल असेंबलीज क्या होंगी, उनका कॉम्पोजिशन क्या होगा, गवर्नर्स की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, प्रेसिडेंट की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ऑडिटर जनरल का ऑफिस, उसका क्या फंक्शंस है, इस्लामी नजरियाती काउंसिल वो कैसे काम करेगी, एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ. वो सारी चीजें मेरी नजर में वो सेकेंडरी है. जो हमारे माशरे की जो असास है, जो हमारा सोशल कॉन्ट्रैक्ट है इस माशरे में बसने वाले हर फर्द का इस रियासत के साथ, उसकी बुनियाद आर्टिकल 8 से लेकर 28 तक. और आज अगर हमारे मुल्क में हम अगर इर्ताश देखते हैं, इस मुल्क की इकाइयों के अंदर हम एक ग्रीवियंसेस का एक बहुत बड़ा डिस्कोर्स है, अगर हम उसको देखते हैं तो वो सिर्फ और सिर्फ रिवॉल्व करता है इसी के अगेंस्ट, आर्टिकल 8 से लेकर आर्टिकल 28 तक. जो इस सोशल कॉन्ट्रैक्ट के जरिए लोगों को चीजें प्रॉमिस की गई हैं, ह्यूमन राइट्स, वो जब ऑनर नहीं किए जाते, इंप्लीमेंट नहीं किए जाते, लोगों को नहीं दिए जाते, तो फिर उसके नतीजे में हमने देखा है, अपनी हिस्ट्री के अंदर हमने देखा है कि हम उसके हमने क्या प्राइस पे की है. पाकिस्तान में जब पहले इलेक्शंस हुए, पहले एडल्ट फ्रेंचाइज के तहत जब इलेक्शंस हुए इन 1970, उस वक्त तक इंडिया में तीन उनकी जो पार्लियामेंट्स थी वो 5 ईयर टर्म्स अपनी पूरी कर चुकी थी और चौथे इलेक्शंस इंडिया में होने जा रहे थे, इकट्ठे हमारी आजादी. लेकिन टिल दैट टाइम पाकिस्तान में एक इलेक्शन भी नहीं हुआ था. और जब पहला इलेक्शन हुआ उसके नतीजे में लोगों का जो राइट था जब उसको तस्लीम नहीं किया गया, तो फिर हमने देखा कि उसकी हमने कितनी हैवी प्राइस पे की. और आज भी पाकिस्तान के अंदर जितनी आप गुफ्तगू देखेंगे, जो पॉलिटिकल डिस्कोर्स देखेंगे, वो सब इसके इर्द गिर्द रिवॉल्व करता है. सो देयरफॉर इन माय पॉइंट ऑफ व्यू एंड मेनी अदर्स, आर्टिकल 8 टू आर्टिकल 28, दिस इज द हार्ट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, दिस इज द सोल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. और इनकी जो इंप्लीमेंटेशन है, आपका सारा का सारा जो जो लीगल करियर होगा, मोस्ट ऑफ द टाइम्स इट विल रिवॉल्व अराउंड दीज. और इसमें इंपॉर्टेंट राइट्स हैं, राइट टू फ्रीडम ऑफ स्पीच है, राइट टू बी डेल्ट विद इन अकॉर्डेंस विद लॉ है, इसमें सारे के सारे जो मॉडर्न राइट्स हैं वो इसमें अवेलेबल है. अब अबाउट समथिंग अबाउट दीज राइट्स, when Pakistan's constitution was drafted back in 1973, those debates are also very interesting that took place. And if you ever get time to do visit the libraries of the National Assembly and the Senate, which are open to public, usme wo debates bhi aap zarur dekhiyega ki jab ye rights jo list kiye ja rahe the, in rights ke upar constitutional debates kya hue, wo ek interesting cheez hai. And often इन कोर्ट्स वो जेर बहस की आती है कि जी जो इंटेंट था लेजिस्लेटर्स का वो इन राइट्स के हवाले से क्या था. बट एनीवे, मेरे ख्याल में
पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन व्हेन इट वाज ड्राफ्टेड इन 1973 एंड दीज राइट्स 8 to 28 व्हेन दे वर लिस्टेड इन दैट कॉन्स्टिट्यूशन एग्रीड अपॉन बाय ऑल द पॉलिटिकल पार्टीज इन पाकिस्तान एट दैट टाइम. ये एक प्रोग्रेसिव कॉन्स्टिट्यूशन था जो पाकिस्तान को बड़ा सेट अपार्ट करता था बाकी इस्लामी ममालिक से. इंटरेस्टिंगली ये जो हमारे सारे राइट्स हैं ये अगर आपको कभी मौका मिले तो जरूर देखिएगा यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स. यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स की एक मुख्तसर सी मैं आपको तारीफ बताता हूं कि ये दे केम आउट इन 1948 और वर्ल्ड वॉर टू के जो हॉरर्स थे मैकेनाइज्ड वॉरफेयर के उससे जब वेस्टर्न दुनिया गुजरी बल्कि तकरीबन पूरी दुनिया भी गुजरी हमारा खत्ता भी गुजरा कि जिसमें हमारे यहां से बहुत से लोग वेस्टर्न फ्रंटियर्स में साउथ एशिया में जापान में बर्मा में हमारे लोग भी उस वक्त पार्ट ऑफ द एम्पायर कॉलोनी एंड हमारे लोगों ने भी बड़ी वहां पर सेक्रीफाइसेस दी. तो वो जो हॉरर्स थे उनका मैग्नीट्यूड इतना बड़ा था कि उसके बाद वो दुनिया बैठी सारी वॉर कंक्लूड होने के बाद और उन्होंने ये फैसला किया कि यार कि हमें कोई एक मिनिमम स्टैंडर्ड्स के ऊपर हमें एग्री करना पड़ेगा. जो वॉरफेयर है वो डेडली से डेडली होती जा रही है और अगर हमने दुनिया को दोबारा केओस से बचाना है तो वी मस्ट एग्री ऑन अ डॉक्यूमेंट दैट लिस्ट्स द राइट्स ऑफ द पीपल. उस वक्त फिर यूनाइटेड नेशंस बनी, लीग ऑफ नेशंस को उसने सब्स्टिट्यूट किया और जब यूनाइटेड नेशंस बनी तो ये फिर यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स तैयार हुई 1948 में. उस वक्त पाकिस्तान बन चुका था, 1947 में हमें आजादी मिल चुकी थी. जिना साहब उस वक्त फाउंडर ऑफ दिस कंट्री वो हयात थे, उनका भी आपके प्रोफेशन से ताल्लुक था. सर जफरुल्ला खान उनके मिनिस्टर ऑफ फॉरेन अफेयर्स थे. Interestingly, Pakistan at that time when UDHR came out was one of the very few Islamic countries which had no objection or reservation to any of the articles contained in UDHR. Now this to me is very very interesting. The path that our founding forefathers set for us was entirely different from what other मुस्लिम कंट्रीज फॉलोड लेटर ऑन. अब जिस तरह यूडीएचआर के अंदर एक राइट है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में भी है, सब्सिक्वेंटली दुनिया के और कॉन्स्टिट्यूशन में भी वो आया, इक्वल एंजॉयमेंट ऑफ सिविल एंड पॉलिटिकल राइट्स बाय मेन एंड वुमेन. बहुत से इस्लामी ममालिक को इसका एतराज हो गया, उन्होंने कहा इक्वल एंजॉयमेंट तो हम नहीं देंगे. आज भी कई ममालिक हैं कि जिनके अंदर ये बहस अभी भी चल रही है कि हमने वो राइट्स देने हैं या नहीं देने. एक तो हमारी नेबरहुड में और पाकिस्तान वाज वन ऑफ द फ्यू इस्लामिक कंट्रीज कि जिसको इसके ऊपर कोई ऑब्जेक्शन ही नहीं था. फ्रीडम ऑफ रिलीजन के ऊपर बाकी जो तमाम ममालिक थे उनका सॉरी हम तो इसको नहीं एक्सेप्ट करते, लेकिन पाकिस्तान अंडर जिनाज लीडरशिप एक्सेप्टेड दैट राइट. फ्रीडम ऑफ स्पीच, बहुत से ममालिक जहां पर शेख टर्म्स हैं उन्होंने उसको एक्सेप्ट नहीं किया कि हम फ्रीडम ऑफ स्पीच नहीं दे सकते अपने सिटीजन्स को, पाकिस्तान ने एक्सेप्ट किया. नाउ दिस वाज़ द पाथ दैट आवर कंट्री वाज़ सेट फॉर और अनफॉर्चुनेटली डाउन द रोड हम इस अपने पाथ से डिविएट करते चले गए. और अगर आप वो लैंग्वेज देखें जो यूडीएचआर के अंदर इन राइट्स के मुतालिक है, यू बी सरप्राइज कि जब आप अपने कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर देखेंगे तो वो सिमिलैरिटी आपको नजर आएगी जो यूडीएचआर के अंदर आर्टिकल्स हैं और जो आर्टिकल्स आपके अपने कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर. तो ये एक बड़ी इंटरेस्टिंग गुफ्तगू है जो ओवर द इयर्स वी हैव लॉस्ट दिस कॉन्वर्सेशन. और अब जो हमारे पास जो राइट्स कंटेन्ड है हमारे आर्टिकल कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, अब उनकी इंप्लीमेंटेशन का सारा इशू. तो ये दिस वाज अ बिट ऑफ द बैकग्राउंड दैट आई वांटेड टू गिव यू कि आपके फ्यूचर में आपको
काम आएगा इन योर आर्ग्यूमेंट्स इन योर ड्राफ्टिंग, कि अगर किसी राइट्स के किसी पर्टिकुलर राइट्स के ऊपर भी अगर आपने कोई बात लिखनी है तो उसका पूरा कॉन्टेक्स्ट एटलीस्ट आपके जहन में होना चाहिए. व्हेन यू स्टैंड एंड इंशाल्लाह आर्ग्यू बिफोर अ जज देन यू कैन साउंड फिलोसॉफिकल एंड साउंड मोर नॉलेजेबल एंड इम्प्रेसिव. तो दिस वाज अ बिट ऑफ द बैकग्राउंड. इसके अलावा जो रिजीम है अब ह्यूमन राइट्स की, बड़ा क्विकली आई वोंट टेक मच टाइम, बड़ा क्विकली आपको बता दूं कि इंटरनेशनल रिजीम उसके बाद शुरू हुई यूडीएचआर के बाद. सब्सिक्वेंटली और ट्रीटीज और कन्वेंशंस आते गए. ट्रीटीज यूएन सामने लेकर आती रही, सेवन कोर ह्यूमन राइट्स ट्रीटीज. उन कोर ह्यूमन राइट्स ट्रीटीज के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल डॉक्यूमेंट्स हैं, जिस तरह आईसीसीपीआर है, इंटरनेशनल कॉवनेंट ऑन सिविल एंड पॉलिटिकल राइट्स, सीडॉ है, कन्वेंशन अगेंस्ट डिस्क्रिमिनेशन, कन्वेंशन ऑन एलिमिनेशन अगेंस्ट डिस्क्रिमिनेशन अगेंस्ट वेमेन, फिर इसी तरह आईसीईएसआर है कल्चरल राइट्स के हवाले से. तो ये कोर ह्यूमन राइट्स ट्रीटीज हैं जिनको पाकिस्तान ने साइन कर रखा है. और जब भी कोई रियासत कोई मुमलिकत एक किसी ट्रीटी को साइन करती है तो फिर उसके ऊपर ये लाजिम होता है इन इंटरनेशनल लॉ टू इम्प्लीमेंट इट थ्रू डोमेस्टिक लेजिस्लेशन. सो एज फार एज द ह्यूमन राइट्स ट्रीटीज आर कंसर्न, पाकिस्तान इज सिग्नेटरी टू ऑल ऑफ देम एक्सेप्ट फॉर वन, वो कन्वेंशन ऑन मिसिंग पर्सन्स इन फोर्स्ड डिसअपीयरेंसेस, उसको हमने साइन नहीं किया. जी नो, इट्स नॉट द रोम स्टैट्यूट, ये एक अलग से ट्रीटी है, कन्वेंशन है ऑन एलिमिनेशन ऑफ इनफोर्स्ड डिसअपीयरेंसेस. पाकिस्तान ने उसको साइन नहीं किया. जब मैं गवर्नमेंट में था, एडवाइजर था ह्यूमन राइट्स का, हमने कोशिश की कि इस जमन में हम आगे बढ़े. ऑब्वियस लिमिटेशंस की वजह से हम नहीं बढ़ सके. फिर उसके बाद उसी कॉन्टेक्स्ट में जो मिसिंग पर्सन्स के ऊपर प्रीवियस गवर्नमेंट में एक लॉ तैयार हुआ, आई वाज पार्ट ऑफ दैट कमिटी व्हिच ड्राफ्टेड दैट लॉ, फिर वो लॉ भी गायब हो गया, वो लॉ भी मिसिंग हो गया. दीज आर द चैलेंजेस जो विच यू कम अक्रॉस. तो इन इंटरनेशनल ट्रीटीज को पाकिस्तान ने साइन कर रखा है, इनको इम्प्लीमेंट करना हमारी जिम्मेदारी थ्रू डोमेस्टिक लेजिस्लेशन. और उसके अंदर फिर एक रिपोर्टिंग मैकेनिज्म भी है कि वो रिपोर्ट्स हर मुल्क के जो ह्यूमन राइट्स हैं उसके मुतालिक जो ट्रीटी डील करती है वो इकट्ठी होती हैं और एवरी फोर ईयर्स. इस प्रोसेस का नाम है यूनिवर्सल पीरियोडिक रिव्यू. वो तमाम राइट्स जो है वो जो डॉक्यूमेंट जब इकट्ठा होता है तो फिर वो यूएन ह्यूमन राइट्स काउंसिल में पेश किया जाता है और वो एक तरह से हर मुल्क का ह्यूमन राइट्स का ऑडिट होता है. और यूएन ह्यूमन राइट्स काउंसिल में दुनिया के जो तमाम ममालिक हैं वो उसके ऊपर फिर अपनी राय देते हैं और उसके बाद वहां से रिकमेंडेशंस निकलती हैं जो रिकमेंडेशंस ममालिक के लिए इंप्लीमेंट करना जरूरी होती हैं. अभी हमारा यूपीआर, इसको कहते हैं यूनिवर्सल पीरियोडिक रिव्यू, इट्स इन प्रोसेस. मेरे ख्याल से अभी टेबल हो चुका है अबाउट अ मंथ अगो. तो ये एक इंटरनेशनल इसका एस्पेक्ट है. और इसके अलावा जो हमारा डोमेस्टिक जो रिजीम है वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में जो राइट्स हैं उसके हवाले से आपके सामने मौजूद है. और इसमें जो ओवरसाइट मैकेनिज्म्स हैं हमारे अपने डोमेस्टिकली, उसका थोड़ा सा आपको ब्रीफली एक हवाला दे देता हूं कि हमारे यहाँ पार्लियामेंट की कमेटीज मौजूद हैं, दोनों हाउसेस की, नेशनल असेंबली की और सेनेट की, ह्यूमन राइट्स के ऊपर टू चेक अब्यूजेस, कि अगर कोई अब्यूजेस हैं तो वो डायरेक्टली नोटिस लेकर उसके ऊपर रिपोर्ट्स मंगा सकती हैं और फिर उसके ऊपर रिड्रेसल ऑफ ग्रीवेंसेस भी कर सकती हैं. कोर्ट्स के पास इख्तियार है. फिर नेशनल कमीशन ऑन ह्यूमन राइट्स मौजूद है हमारे पास, नेशनल कमीशन ऑन स्टेटस ऑफ वेमेन मौजूद है. इन सब के पास वो तमाम इख्तियार मौजूद हैं कि जिसमें ये किसी भी ह्यूमन राइट्स वायलेशन को एड्रेस कर सकते हैं. फिर इसी तरह एक नेशनल कमीशन ऑन राइट्स ऑफ चिल्ड्रन भी है और नेशनल कमीशन ऑन राइट्स ऑफ माइनॉरिटीज की. तो ये वॉच डॉग बॉडीज लॉ के जरिए हमने पाकिस्तान में क्रिएट कर रखी हैं. तो ये जनरली एक ओवरऑल एक फ्रेमवर्क था जो ह्यूमन राइट्स के हवाले से एग्जिस्ट करता है.
बाकी भाई साहब आपने जिक्र किया पर्सनल एक्सपीरियंसेस वगैरह का, पर्सनल एक्सपीरियंसेस इस फील्ड में और इस जब आप काम करना शुरू करेंगे, अगर ह्यूमन राइट्स आपको पर्टिकुलरली एक्साइट करता है तो उसमें आई कैन शेयर सम ऑफ माय एक्सपीरियंसेस। उसमें आपको चैलेंजेस का भी अंदाजा होगा कि चैलेंजेस क्या होंगे अगर आप ये रास्ता इख्तियार करते हैं। मैं दो तीन इंसिडेंट्स आपको अपने एक्सपीरियंस से बताता हूं। When I was the chairman of the Senate Human Rights Committee, एक दिन मैंने अखबार में पढ़ा, एक साहब थे ताज जोए उनका नाम था, this was the month of August, ताज जोयो साहब, मैंने अखबार में खबर पढ़ी कि कोई ताज जोयो साहब है सिंध से और उन्हें 14 अगस्त को जो प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस उनकी कोई लिटरेरी रिकग्निशन था, उनका पोएट थे राइटर थे और उन्होंने ऐलान किया है कि वो अपना इन प्रोटेस्ट 14 अगस्त को अपना अवार्ड वसूल नहीं करेंगे। आई गॉट इंटरेस्टेड के क्यों वसूल नहीं करेंगे, पूरी खबर पड़ी तो मौसूफ के बेटे को, जवान बेटे को एजेंसीज सिंध में उठाकर ले गई। द गाय वॉज ऑब्वियसली डिस्टर्ब और उन्होंने कुछ बन नहीं पा रहा था, उन्होंने तवज्जो हासिल करने के लिए कि शायद मेरे इस इकदाम से किसी की तवज्जो होगी और कोई इसके बारे में सोचेगा, कुछ करेगा तो मेरा बेटा शायद वापस आ जाए। तो व्हेन आई रेड दैट न्यूज मैंने उसका कमेटी के अंदर नोटिस किया। आई समंड द आईजी ऑफ सिंध, चीफ सेक्रेटरी, होम सेक्रेटरी और सबको बुलाया वहां पर, कमेटी में सब आए और वहां पर प्रेशराइज किया बाकी जो और कमेटी के मेंबरान थे जिनके अंदर बड़े वोकल लेजिस्लेटर्स थे, मरहूम उस्मान काकड़ साहब, शायद आपने नाम सुन रखा हो, फिर बलूचिस्तान से, सिंध से, पूरे मुल्क से बड़े वोकल लोग उस कमेटी के अंदर मौजूद थे। सो वी ग्रिल्ड द पुलिस, वी न्यू व्हाट द रियलिटी वाज, दैट द पुलिस wasn't even involved in it, and the whole idea was to create such pressure that the poor chap's son is returned to him. Aur usme phir we threatened, the committee threatened ki agar hum aapko 3 din ka time dete hain aur agar inke bete bazyab nahi hote to then we would be left with no option but to call DG Rangers to the committee. Now, अब हमने ये बात तो कर दी लेकिन obviously consequences होते हैं और फिर उसके बाद प्रेशर भी क्रिएट होता है, लेकिन इट didn't deter us, we didn't care for the consequences and resultantly within 3 days उनका जो बेटा था वो बाजियाब हो गया। Now the point what I'm trying to make here is कि अगर आपका एक कॉन्स्टिट्यूशन जो राइट्स आपके ऊपर कंफर करता है, हर सिटीजन के ऊपर कंफर करता है, अगर आप इन राइट्स के ऊपर सिर्फ अमल कर रहे हो तो लोगों के अंदर वो ग्रीवियंसेस क्रिएट नहीं होती जो बाद में चलकर एक बहुत बड़ा इशू बनती हैं और लोगों को, इस सोशल कॉन्ट्रैक्ट को कमजोर करती है। फिर इसी तरह बलूचिस्तान में शायद आप लोगों को पता हो, एक नौजवान लड़का था हयात बलोच, जब उनका एक एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग हो गई, वो खजूरों के खेत में अपने वालिद के साथ, ही वाज़ अ स्टूडेंट इन कराची, कराची यूनिवर्सिटी में मास्टर्स के स्टूडेंट थे दैट यंग चैप, और वो अपने छुट्टियों पर आए थे और अपने वालिद के साथ उनका हाथ बिटा रहे थे खजूरों के खेत, कहीं करीब से एफसी का कॉन्वॉय गुजर रहा था, उनके ऊपर एक आईडी लगी हुई थी और बॉम्ब ब्लास्ट हो गया, तो वो इर्द गिर्द इलाके में फैल गए, इसको उन्होंने पकड़ा, खींचा, नौजवान लड़का ने नजर आया उनका, शायद ये इन्वॉल्व हो, उसको मेन रोड के ऊपर लेकर आए, उसकी बेचारे की मां पीछे भाग रही है, बाप पीछे भाग रहा है, उसको मेन रोड के ऊपर लाए एंड दे शॉट हिम डेड।
right there in point blank. You might have seen those pictures. Uski jo walda thi, unke aise haath aasman ki taraf uthe hue, and she was just crying on the dead body of a son. उसकी जो बाप की जो सारी जो होप्स थी अपने बेटे के बारे में कि उसने खुद अनपढ़ होने के बावजूद ही इन्वेस्टेड सो मच ऑन हिज सन, उसको तालीम हासिल करने के लिए कराची भेजा, वहां पर इतने ज्यादा मौके नहीं थे. सो उसकी सारी जो इन्वेस्टमेंट थी, उसका जो लफ्ते जिगर था, वो उसकी नजरों के सामने पॉइंट ब्लैंक उसको मार दिया गया. द इंसिडेंट हैपेंड. अब मैंने उसकी वो तस्वीर जब देखी अखबार में, सोशल मीडिया पे अखबारों में तो नहीं आई, तो आई हैड टू टेक नोटिस. इट वॉज माई जॉब एज चेयरमैन ऑफ द कमिटी. नाउ व्हेन आई टुक दैट नोटिस, आई न्यू कि उसमें मुझे किस सिम्ट में पढ़ना है. एफसी इज हेडेड बाय अ मेजर जनरल. उन मैंने एफसी को नोटिस इशू किया और उन मेजर जनरल को वहां पर पार्लियामेंट में तलब किया. अब दीज वर द इंस्ट्रक्शन दैट आई पास्ड ऑन टू माय स्टाफ कि आप नोटिस इशू करें और इसको और इनको बुलाएं यहां पर. वो पहले तो वो नोटिस बीच में कहीं पार्लियामेंट की राहदारियों में गुम हो गया. आई हैड टू स्ट्रगल हार्ड, आई हैड टू लिटरली फाइट विद पीपल कि इसको आप नोटिस को इन राहदारियों से बाहर निकालें. और बाहर निकाल के तो भले वो साहब मेजर जनरल हैं, लेकिन हमें उन्हें यहां पर बुलाना पड़ेगा. और आज तक जो बलोच सेपरेटिस्ट हैं, वो उन पिक्चर्स को ऑब्वियसली इज अ हॉरिफिक इवेंट, और उसने बहुत ज्यादा उनको मवाद भी फराहम किया और लोगों के अंदर एक बदली जेन्युइनली भी फैलाई. It had to be addressed. फिर वो मेयर जनरल साहब आए, हमारी कमेटी में पेश हुए. जो उसके अंदर हमारी ऑब्जर्वेशन थी, जो रिकमेंडेशन थी, उनके ऊपर अमल हुआ. जिस बंदे ने उस बच्चे को खींच कर वो खेतों से निकाल कर बाहर सड़क पर लेकर आया था, वो पुलिस को हैंड ओवर हुआ. नॉर्मली इस तरह नहीं होता. वो पुलिस को हैंड ओवर हुआ और फिर उसका मैजिस्ट्रेट के सामने उसकी कन्फेशनल स्टेटमेंट हुई और वो सजाए मौत हो गए. अब इस इंसिडेंट को आपको बताने का मकसद ये है कि आपको इसके अंदर जब आप इस फील्ड में चलेंगे तो आपको उन प्रेशर्स का अंदाजा होना चाहिए कि जो प्रेशर्स आप फेस करेंगे. अब इस तरह के और बहुत सी चीजें हैं, बहुत से वाकयात हैं. मतीउल्लाह जान साहब का वाकया, उनको इस्लामाबाद में जो हुआ उनके साथ, जर्नलिस्ट्स के साथ जो होता रहा, अफसार आलम साहब का जो इंसिडेंट था, तो इसमें आपको चैलेंजेस आपको फेस करने पड़ेंगे. और फिर इवेंचुअली वन ऑफ द रीजन, स्मॉल रीजन, नॉट रियली बिग, लेकिन वन ऑफ द रीजन दैट आई सस्पेक्ट दैट द चेयरमैनशिप ऑफ द कमिटी वॉज टेकन अवे फ्रॉम मी because I was pursuing all these things. तो उसके लिए फिर आपको जहनी तौर पर आपको चीजों के लिए फिर तैयार भी होना पड़ेगा. यहां पर लॉयर्स जो है पर्टिकुलरली, जब आप इस तरह के केसेस और जिनके अंदर कोई आवाज बनने के लिए तैयार नहीं होंगे, आप जब वो फाइल्स लेंगे, आप जब उन केसेस को प्रसू करेंगे, तो आपके ऊपर भी प्रेशर आ सकते. So you have to be mentally prepared for it. Or eventually it boils down to one thing, कि आपकी अपनी convictions कितनी strong है. अगर आप इस constitution की supremacy में जो rights इसने guarantee कर रखे हैं इस मुल्क की अवाम को 8 से 28 तक, अगर आप उनके अंदर believe करते हैं, ये आपकी convictions हैं, और आप उनकी implementation के लिए मुकम्मल तौर पर तकदौ करना चाहते हैं, तो आपके रास्ते में भी कोई खड़ा नहीं होगा. टाइम लगेगा, लेकिन चैलेंजेस आपको फेस करने पड़ेंगे, लेकिन इवेंचुअली
राइट और रॉन्ग की जो एक क्लासिक बहस है, उसमें जब आप राइट पाथ पर होंगे तो उसमें फिर आप होपफुली अपने क्लाइंट्स के लिए इन चैलेंजेस को फेस करने के लिए ज़हनी तौर पे भी तैयार रहेंगे और रिलीफ भी ले सकेंगे। तो इसके अलावा और बहुत सी इट्स वाइड रेंजिंग फील्ड, इट्स रियली नॉट पॉसिबल कि इसको कवर किया जा सके एक बहुत कम वक्त में। ये चंद एक्सपीरियंसेस थे जो मैंने आपके साथ शेयर किए, अपने शेयर किए। वैसे आप अखबारात के जरिए आप तक बहुत सी चीजें, बहुत से वाकयात पहुंचते रहते होंगे। फिर जो इंटरनेशनल फ्रेमवर्क था उसकी तरफ आपका एक थोड़ी सी तवज्जो दिलाई। उस फ्रेमवर्क का पाकिस्तान की कॉन्स्टिट्यूशन मेकिंग पे कैसे इन्फ्लुएंस रहा वो आपके सामने रखा, और पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन ह्यूमन राइट्स के हवाले से क्या कहता है वो आपके सामने रखा। तो बहुत ब्रीफली आई हैव टच्ड अपॉन ऑल दीज एस्पेक्ट्स, एंड आई सिंसियरली होप कि आप तमाम जो लोग यहां पर मौजूद हैं, विदाउट डेल्विंग डीपर इनटू बोरिंग कॉन्वर्सेशंस, आप सब लोग अपने इस प्रोफेशन में, इट्स अ वेरी इट्स अ नोबल प्रोफेशन, इसमें आप लोग एक पर्टिकुलर तरीके से अपनी क्लाइंट हैंडलिंग में जो अपने अपना जो कैरेक्टर है उसको कॉम्प्रोमाइज नहीं होने देंगे, एक अच्छी इंटेग्रिटी के साथ अपनी प्रैक्टिस करेंगे, और उसमें स्काई इज द लिमिट। आप सबको आई विश यू ऑल गुड लक। और इस कंक्लूडिंग सेशन में बार काउंसिल की जानिब से मुझे यहां पर बुलाने का बहुत बहुत शुक्रिया। मैं आपका, आपके तमाम कॉलीग्स का शुक्रगुजार हूं कि आपने मुझे यहां पर बुलाया और यहां पर गुफ्तगू करने का मौका दिया। आप सबका बहुत बहुत तो फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू वेरी मच फॉर सच अ कॉम्प्रिहेंसिव टॉक। बड़ी हमें वो वीडियो से जब आपने बात की फंडामेंटल राइट्स की, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, लिबर्टी टूवर्ड्स रिलीजन, ऑल ऑफ दोज थिंग्स। यहाँ हम सब जमा हुए हैं लर्निंग के पॉइंट ऑफ व्यू से, और हमारे सीनियर्स अपने एक्सपीरियंसेस, गुड एंड बैड एक्सपीरियंसेस बोथ, दैट इज़ द होल पॉइंट। तो आपका कैरियर बड़ा एक इलस्ट्रियस कैरियर है, आप एक बड़े प्रोमिनेंट पब्लिक फिगर भी है, एंड बाय दैट टोकन हमारी जो वी होल्ड यू इन अ वेरी हाई स्टीम व्हेन इट कम्स टू कि आप अपहोल्ड करें रूल ऑफ लॉ को, जैसे आपने बात की रूल ऑफ लॉ, ह्यूमन राइट्स को एंड फंडामेंटल वैल्यूज को। तो यू बीन इन पोजिशन ऑफ पावर, आप एक पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव भी हैं, एंड आई एम आस्किंग दैट एज अ सिटीजन फॉर माय लर्निंग, नॉट फॉर एनी अदर रीजन, कि आपके आपने अपनी गलतियों से क्या सीखा, व्हाट आर द लेसंस ब्रीफली, जैसे आप योर टॉक वाज वेरी कंसाइज, जो आप हमें एज यंग लॉयर्स, एज एस्पायरिंग लॉयर्स आप हमें कहेंगे कि दोज वर द मिस्टेक्स दैट वी मेड, I would want you not to make those mistakes. So mistakes पे थोड़ा वो करें, particularly आपका एक यू आर अ पब्लिक फिगर, एक इंसिडेंट बड़ा इनफेमस इंसिडेंट था जिसमें someone hurled abuse at you और आप you retaliated, assault भी था उसमें, abuse भी था, and that was documented. बज़ाहिर ये लगा कि चीज़ों को अपने मामला को अपने हाथ में लिए, जबकि जब हम बात करते हैं हम advocates of law हैं, और in your case human rights तो उसका मतलब है अलमबरदार, तो आप तो उससे भी ज़्यादा है उस पर आपको होल्ड करना चाहिए। तो इस इंसिडेंट के बारे में और जनरली अपनी लर्निंग्स के बारे में, बीइंग इन अ पोजीशन ऑफ पावर एंड अ पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव एंड आल्सो लॉयर, बहुत अच्छा आपने क्वेश्चन किया। इसमें सबसे पहले जो आपने जो वीकनेसेस, जो चीज़ें हम, जो मैं समझता हूँ कि मैं अपने करियर में इनको एड्रेस नहीं कर सका, जब मैं 2011 में एडवाइजर बना ऑन ह्यूमन राइट्स, तो उस वक्त वॉर ऑन टेरर रूज पे थी, बलूचिस्तान के अंदर मिलिटेंसी रूज पे थी, अकबर कुट्टी साहब का जो वाकया हुआ था वो फुल ब्लोन वहां पर इंसर्जेंसी वो चल रही थी। तो उस कॉन्टेक्स्ट में
पार्लियामेंट की जो कमेटीज थी उसमें बहुत कोशिश की गई उस वक्त भी कि जो रेलिवेंट जो स्टेक होल्डर्स हैं जिनका सिक्योरिटी फोर्सेस से ताल्लुक है कि उनको पार्लियामेंट बुलाया जाए और पार्लियामेंट अपनी अथॉरिटी जो है असर्ट करे, नहीं हो पा रहा। उस पूरे पीरियड में बहुत कोशिश की गई, कमिटीज ने नोटिसेज इशू करते थे लेकिन उन नोटिसेज के ऊपर अमल नहीं होता, कंप्लीट डिसरिगार्ड हो जाता। ये जो प्रोसेस है इस प्रोसेस में टाइम लगता है, एक दिन के अंदर आइडियली तो हम सब यही चाहेंगे कि एक दिन के अंदर चीजें बदले, लेकिन इंच बाय इंच आपको स्पेस गेन करनी पड़ती है। और मोस्ट इंपॉर्टेंटली जो सबसे अहम चीज है वो ये है कि ये कॉन्वर्सेशन खत्म नहीं होनी चाहिए। कॉन्वर्सेशन अगर चलती रहेगी, वो गुफ्तगू अगर जिंदा रहेगी कि जिस गुफ्तगू के नतीजे में जो स्टेक होल्डर्स हैं उनके ऊपर एक प्रेशर क्रिएट होगा, अदालतों का जमीर आप जगाने की कोशिश करेंगे, तो उसके नतीजे में माशरे के अंदर एक अवेयरनेस रहेगी। जिस दिन वो अवेयरनेस खत्म हो जाएगी, उन राइट्स के बारे में लोग सोचना छोड़ देंगे कि नहीं ये तो हमारी किस्मत है, नहीं यहां पर कौन पूछ सकता है, यहां पर कैसे इंसाफ मिल सकता है, यहां कभी किसी को मिला है। लेकिन तगोदोआ तो इसी के लिए, तो वीकनेसेस जो है उनको आप, वो बजाहिर तो शायद वीकनेसेस नजर आ रही हैं लेकिन जब तक आप वो कॉन्वर्सेशन जारी रखेंगे तो दैट इज आई थिंक मोर इंपॉर्टेंट। अब जिस तरह और ये जिन जिन चीजों से ये कॉन्वर्सेशन टाइड है, जुड़ी हुई है, वो भी बड़े मल्टी डायमेंशनल है। फॉर एग्जाम्पल 2011 में जब मैं एडवाइजर बना ऑन ह्यूमन राइट्स, तो तीन दिन के अंदर जस्टिस रियाज कैनी साहब फील्ड सेक्रेटरी थे उस वक्त मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन राइट्स में, अ वेरी ऑनरेबल मैन, अ वेरी लर्नेड मैन, तो तीन दिन के अंदर जो सारे यूरोपियन यूनियन के जो एम्बेसडर्स थे दे स्टार्टेड, वो मेरे पास आना शुरू हुए और उन्होंने कहा कि पाकिस्तान को अगर जीएसपी प्लस अवेल करना है तो उस जीएसपी प्लस को अवेल करने के लिए इंटरनेशनल ट्रीटीज जिनमें से कुछ पाकिस्तान ने साइन कर रखी हैं लेकिन उनके ऊपर बेतहाशा रिजर्वेशन ले रखी हैं कि वी एक्सेप्ट द ट्रीटी बट वी डू नॉट एक्सेप्ट आर्टिकल सो एंड सो, वी हैव रिजर्वेशन ऑन आर्टिकल सो एंड सो, तो अगर आपने ये रिजर्वेशन अपनी दूर ना की, स्टेट की ये पोजीशन ना चेंज की इन ट्रीटीज के हवाले से, तो वी आर अफ्रेड कि आपको जीएसपी प्लस और प्रेफरेंशियल एक्सेस टू यूरोपियन मार्केट्स वो आपको नहीं मिलेगा। तो फिर उस सिम्प में हम बड़े और आई वाज इंस्ट्रूमेंटल इन ब्रिंगिंग अराउंड पीपल एट दैट टाइम, और हमने मिलकर और स्टेट की उन ट्रीटीज के हवाले से पोजीशन चेंज की एंड इवेंचुअली वी गॉट जीएसपी प्लस। अभी कॉन्वर्सेशन इतनी इंपॉर्टेंट इसलिए है कि अगर आप इसको यहां पर दबाने की कोशिश करेंगे तो इसके कॉन्सिक्वेंसेस किसी और जगह पर जाकर निकल आएंगे। अब तीन चार दिन पहले मेरी एक डिप्लोमैट से इस्लामाबाद में मुलाकात हुई, तो अब जो जीएसपी प्लस का जो प्रोसेस है उसके अंदर कंटिन्यूस मॉनिटरिंग भी होती रहती है as far as the implementation on implementation of rights is concerned, और फिर उसके ऊपर वो उसको evaluate भी करते रहते हैं। तो उन्होंने मुझे बताया कि अब ये फिर evaluation एक शुरू है इस वक्त, तो आप अंदाजा करें कि अगर पाकिस्तान में हम इन rights के हवाले से sensitive होना तो दूर की बात, अगर हम थोड़ी सी उसके अंदर हमारी implementation के अंदर weaknesses आती हैं तो उसके फिर कॉन्सिक्वेंसेस कहां जाके निकल सकते हैं, तो एक ये पहलू भी है। तो मुख्तसरन एक लंबी जर्नी है, उसमें इंच बाय इंच आपको आगे बढ़ना पड़ेगा। सफर इंपॉर्टेंट है और वो सोच इंपॉर्टेंट है और वो कॉन्वर्सेशन इंपॉर्टेंट है कि वो कॉन्वर्सेशन होती रहे। जहां तक आपका दूसरा सवाल था,
मैरियट होटल के अंदर इंसिडेंट के हवाले से. I was there along with my friends. We were just sitting, and we were. It was right before iftar. हम इफ्तारी के लिए वहाँ पर गए बैठे. The gentleman walks up, और आकर हमारे एक दोस्त को माशाल्लाह उन्होंने काफी सुनाई. हम खामोश रहे और फिर उसके बाद इफ्तारी हुई. इफ्तारी के बाद मैं वो इफ्तारी लेने के लिए निकला, तो I went up to that shop. And I said, I addressed him very respectfully. I said, sir, यहाँ पर families भी बाकी बहुत मौजूद हैं, तो really inappropriate कि अगर इस तरह की बेहुदा गुफ्तगू अगर की जाए. तो what I realized कि the moment I said, sir, and I addressed him respectfully, the guy thought that बस ये तो अब नीचे लग गए, और उन्होंने एकदम से अटैक्ट. फिर उसमें हम पीछे हटे, प्लेट्स फ्लाई कर रही हैं, ग्लासेस फ्लाई कर रहे हैं. तो रियली यू नॉट लेफ्ट विद, इट्स इट वाज अनफॉर्चुनेट, बट रियली लेफ्ट विद नो ऑप्शन एट दैट टाइम. इनको अपने सर से उतारे कैसे, ये तो उतर ही नहीं रहे, ना गुफ्तगू छोड़े ना बेहुदा गुफ्तगू छोड़े और ना कोई बात मान ले. तो इट वॉज हीट हीट ऑफ द मोमेंट एंड दैट इंसिडेंट हैपेंड. इट वाज अनफॉर्चुनेट नॉनetheless. एनीबॉडी एल्स? आपने मेजर जनरल की एग्जांपल दी बलूचिस्तान के वाक्य की, तो ये क्वेश्चन मैं इसलिए पूछ रहा हूँ कि हमारे सोसाइटी में एक परसेप्शन है ह्यूमन राइट्स कमीशन के हवाले से या जो इस से एफिलिएटेड लोग हैं कि हाई प्रोफाइल केसेस में तो वो इतने एक्टिव नहीं होते एज कम्पेयर टू जो दूसरे, मतलब वो एक ये परसेप्शन भी है कि रिलीजियस मैटर में ज़्यादा एक्टिवनेस शो करते हैं, जब हाई प्रोफाइल केसेस आ जाते हैं तो वहाँ पर ये लोग नजर नहीं आते. ये सोसाइटी में परसेप्शन है, मे बी यू आर अवेयर ऑफ दैट. तो उसमें ये कि मेजर जनरल को जब आप लोगों ने बुलाया, सजा उसको होगी जो एक सिपाही था, तो ठीक है उसने तो फिजिकली किया था, गलत तो था, लेकिन ये सबको पता है कि जाहिर है उसके पीछे ऑर्डर तो कहीं और से हुए होंगे ना. हमेशा डिपार्टमेंट ऑर्डर करता है तो नीचे वाले लोग काम करते हैं, तो इस केस में उसको सजाए मौत होगी और आगे मेजर जनरल या जो भी था उसको कोई भी सजा नहीं हुई. तो ये अगर इसी तरह चलता रहा तो ये तो फिर खत्म नहीं होगी, वो नीचे वाले लोगों को सजा मिलना तो कोई बड़ी बात भी नहीं है. ऊपर से जो हेड करते हैं सजा तो किसी सेंस में उनको मिलनी चाहिए थी. तो ये मेरा सवाल है कि जो परसेप्शन है ये आया फैक्ट है या ये ऐसी एक रॉन्ग परसेप्शन सोसाइटी में कि ह्यूमन राइट कमीशन नॉट फॉलोइंग द हाई प्रोफाइल केसेस. इसमें जो मेरे ख्याल में जो सबसे पहली जो चीज एड्रेस होने वाली है वो है पॉलिसी फेलियर. पॉलिसी फेलियर इन द सेंस के जो हमारी मिलिट्री फोर्सेस हैं कि जब आप उनसे पुलिसिंग का फंक्शन लेंगे, अब जो आपके उनकी जो मिलिट्री से ताल्लुक रखने वाले लोग हैं उनकी जो ट्रेनिंग है वो ट्रेनिंग एक बड़ी डिफरेंट कॉन्टेक्स्ट में और एनवायरनमेंट में होती है फॉर अ डिफरेंट एक डिफरेंट थ्रेट के लिए, उसे डील करने के लिए. उसमें वो चीजें ब्लैक एंड व्हाइट में देखते हैं कि इंसान सामने से जो आ रहा है या वो दुश्मन है या उनके साथ है. तो हमारे यहां अब इस तरह आप कराची देखिए कि पूरे का पूरा जो कराची है वो इस वक्त लिटरली ड्यूल ज्यूरिसडिक्शंस हैं कि कहीं पर पुलिस चला रही है और कहीं पर रेंजर्स चला रही है. अगर जो पुलिसिंग फंक्शंस हैं वो सिर्फ पुलिस परफॉर्म करे तो शायद हमें इस तरह के वाकयात रूटीन में देखने ना पड़े. अब जिस तरह कराची का एक बड़ा मशहूर इंसिडेंट था, अगेन एन अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट, सरफराज शाह साहब थे. दिस इज ये तकरीबन 10-12 साल पुरानी बात है कि आपने देखा होगा कि रेंजर्स शायद आपने देखा हो कि रेंजर्स एहलकार जो है वो पॉइंट ब्लैंक रेंज पे एक नौजवान को दे शॉट एंड डेड, और वो उनके सामने तड़पता रहा और फिर उसकी वहां पर वफात हो गई. अब पुलिसिंग फंक्शन में वो बिल्कुल डिफरेंटली चीजों के साथ डील करते हैं. वहां पर जब आप उनसे पुलिसिंग फंक्शन ले रहे हैं एक फौजी से या क्वाज़ी मिलिट्री फोर्स से, उन्होंने एक पर्टिकुलर फैशन में रिएक्ट करना है. तो एक तो पॉलिसी फेलियर ये है कि आज तक अब बलूचिस्तान
ए एरियाज और बी एरियाज में डिवाइडेड है। ए एरियाज वो है कि जहां पर पुलिस का फंक्शन है, और बी एरियाज वो है जहां पर पुलिस का फंक्शन बिल्कुल ही नहीं है। तो मेजॉरिटी ऑफ बलूचिस्तान फॉल्स अंडर द बी एरिया कैटेगरी, जिसके अंदर लेवीज भी है, जिसके अंदर एफसी भी है, और वो वहां पर ऑपरेट कर रहा है। तो एक पॉलिसी फेलियर जो एग्जीक्यूटिव और पॉलिटिशियंस को जो एड्रेस करना है कि हम पुलिस को इतना स्ट्रेंथन करें कि वो फौज को इन फंक्शंस को करने के लिए बुलाने की जरूरत ही ना पड़े, पहली चीज तो ये। और दूसरा ये बात आपने बिल्कुल ठीक की, एक है इंटरनेशनल लॉ के अंदर भी और उसमें जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है ऑन हेड्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशंस, कि अगर उनके नीचे जो लोग हैं वो किसी चीज में इन्वॉल्व होते हैं किसी इलीगल एक्टिविटी में या ह्यूमन राइट्स वायलेशन में, तो फिर उन हेड्स को भी उसकी कॉन्सिक्वेंसेस पे करने पड़ते हैं। और उसकी एक एक्सट्रीम एग्जांपल है, नॉट रेलिवेंट टू अस, लेकिन वो भी आपके इल्म में होनी चाहिए, न्यूमबर्ग ट्रायल्स जो हुए थे। न्यूमबर्ग ट्रायल्स वर्ल्ड वॉर टू के बाद हुए थे, और उसमें जो जर्मन ऑफिसर्स थे जिनका थर्ड राइट से ताल्लुक था, हिटलर की रिजीम से ताल्लुक था, उन सारों के ऊपर केसेस चले थे और फिर उनको प्रोसिक्यूट किया गया था और बहुत सारे फायरिंग स्क्वाड के सामने भेज दिए गए थे। तो उसमें जो प्ली ली थी उस वक्त बहुत से उन ट्रायल्स के दौरान ऑफिसर्स ने, लोगों ने जो हिटलर की रिजीम के साथ एसोसिएटेड थे, के हमें तो पता ही नहीं था ये हो रहा था, नीचे गैस चैम्बर्स बने हुए थे, ये वायलेशंस हो रही थी। तो उसमें फिर यही बात सामने आई, और कि आप बतौर एक किसी भी इदारे के सरबराह के, यू कैन नॉट एब्जॉर्व योरसेल्फ ऑफ द रिस्पॉन्सिबिलिटी, आपको ये पता होना चाहिए था कि आपके नीचे लोग क्या कर रहे हैं। तो जहां तक उस वाक्य का ताल्लुक है हयात बलोच वाला, उसमें ऑब्वियसली जिसने क्राइम कमिट किया उसको तो वो हो गई, और पॉलिसी लेवल पे इट्स अगेन एक लंबा सफर है कि जिसमें हम इन चीजों को एड्रेस कर सकें कि जो हेड्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनकी सेंसिटाइजेशन भी हो, और उनको अगर ऐसी कोई चीजें होती हैं तो फिर बाद में उसके कॉन्सिक्वेंसेस भी फेस करने। रोम स्टैट्यूट जो है जिस वक्त आपने इंटरजेक्शन की थी उस वक्त, रोम स्टैट्यूट जो है वो जिनीवा कन्वेंशन जो है उनके उनके साथ एसोसिएटेड है। सर, मोस्टली हमारी जो रिजर्वेशन है इस बिकॉज ऑफ द ह्यूमन राइट्स वायलेशंस जो बलूचिस्तान के एरिया में हो रही है, सो लिविंग इन ए फॉर दोस पीपल हु आर लिविंग इन सच अ सेंसिटिव एरिया, तो उनके लिए ह्यूमन राइट्स की जैसे अब मंजूर पश्तीन का है या जो भी पढ़ते हैं, सो वहां पे सेम है इफेक्ट, या उनके लिए क्या होगा जो लिव इन अ सेंसिटिव एरिया? देखिए, जो रोम स्टैट्यूट है ना, पहली चीज वो उसके तहत इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट एस्टैब्लिश हुई है, और इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट की जो जुरिस्डिक्शन है वो सिर्फ और सिर्फ उन जगहों पे, उन ममालिक में एज्यूम की जा सकती है जिन ममालिक ने उस रोम स्टैट्यूट को साइन किया। पाकिस्तान ने रोम स्टैट्यूट साइन नहीं किया, और पाकिस्तान कोई ऑड एग्जाम्पल आउट नहीं है। इवन यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, उन्होंने भी साइन नहीं किया, क्योंकि लोग अपनी और ममालिक अपनी सोवरेनिटी जो है वो इतनी आसानी से सरेंडर नहीं करते। अब अमेरिकन्स की भी ये पोजीशन है कि हम तो कि पूरी दुनिया में कॉन्फ्लिक्ट्स में इंगेज्ड हैं, अगर हम इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट को अपने मुल्क के अंदर उसको ज्यूरिस्डिक्शन एज्यूम करने की इजाजत दे देंगे तो फिर उसके अंदर उनको बहुत प्रॉब्लम्स आएंगी। तो बहुत से ऐसे ममालिक में तो ये उसका वो है। जी सर, मेरा सवाल ये है सर, जिस तरह आपने कहा कि सर जो डिबेट है वो खत्म नहीं होनी चाहिए, सर मेरे इधर आपका रुझान उस तरफ गिलगित बल्तिस्तान की तरफ करवाना चाहूँ। सर, गिलगित बल्तिस्तान के सर लोगों को राइट्स नहीं मिलते, तो सर ये भी डिबेट चलती रहेगी या कहीं खत्म नहीं होगी? देखें, गिलगित बल्तिस्तान की जो डिबेट है उसमें मैं पिछले जब मैं बिलावल साहब का स्पोक्स पर्सन था तो मैं उनके साथ 3 या 4 दफा वहां पर गया जीडी में,
पहले दिन ही जब हम वहां पर जीडी में गए, और ये 4-5 साल पुरानी बात है, तो वहां पर पहली चीज जो महसूस की वो ये कि लोगों का वहां पर मुतालबा ये है कि आपने हमें क्यों कश्मीर के इशू के साथ जोड़कर रखा हुआ है, और ना हमें प्रोविंस का स्टेटस मिल रहा है। और वहां पर लोग इस हद तक सेंसिटिव थे, और स्पेशली जो वहां का पढ़ा लिखा तबका, और वहां पर जो लिटरेसी लेवल्स हैं वो पूरे पाकिस्तान में सबसे ज्यादा है, और उनका कहना यह था कि हमें जानबूझकर सरजमीने बेआईन बनाया गया है। और ये सरजमीने बेआईन होना कि जहां पर कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान की इंप्लीमेंटेशन जो है वो नहीं है, तो ये आपने हमें किस ब्लैक होल में रखा। अब ऑप्शन ये है कि एक कि आप सीधा उस जमीन में बढ़े और कोई भी पॉलिटिकल पार्टी और बढ़कर उनको प्रोविंस का स्टेटस दे, लेजिस्लेशन करें आईन के अंदर कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट लेकर। फिर उसके ऊपर एक बहुत बड़ा बैकलैश आया कश्मीर की तरफ से, फिर हमारा फॉरेन ऑफिस वो उठकर आ गया सामने कि अगर इस तरह किया जाता है तो पाकिस्तान को जो प्लेबिसाइट के जो हमने सिक्योरिटी काउंसिल रेजोल्यूशन के तहत जो एक होनी है, कभी 75 साल में तो नहीं हुई, पता नहीं अगले 15-20 साल में होती है या नहीं होती है, तो जब तक वो प्लेबिसाइट नहीं होगा तो अगर हम ये करते हैं तो हमारी इंटरनेशनल पोजिशन को नुकसान होगा। लेकिन नंदलेस मैं समझता हूँ कि ये सारी जो आर्ग्यूमेंट्स थे फॉरन ऑफिस के भी वो कोई इतने फोर्सफुल आर्ग्यूमेंट्स नहीं थे। लोगों को आप आईन से उनकी ख्वाहिश है उसके अंदर इंक्लूड होने की, उनको देना इस रियासत का हक है, वो मिलना चाहिए, फौरन मिलना चाहिए, और उसमें जो वहां पे लोगों की जो ग्रीवेंसेज है और जो डिमांड्स है देर ऑल जस्टिफाइड। मैं ये समझता हूँ। are meant to be inculcated in our constitution through domestic legislatures. So, sir, my question is international law not binding in its very nature? It's a very, very good question. Thank you. International law ka binding hona, ye ek interesting debate thi jo 18th century mein shuru hui, aur mostly ये कॉन्वर्सेशन शुरू हुई थी कि जब नेवल डिस्प्यूट्स होते थे ममालिक के दरमियान, लॉ ऑफ सीज एक कस्टम और यूजेज ऐसा था कि जिसमें एक दूसरे के शिपिंग लेन्स को और जो फ्लैग्स थे, जिन फ्लैग्स के अंडर शिप्स फ्लाई कर रही होती थी, तो वो कुछ कस्टमरी लॉज थे कि जिनको हमेशा ऑनर किया जाता था, और जब वो कस्टमरी लॉज वायलेट होते थे तो फिर मैटर्स वुड एंड अप इन कोर्ट्स, और कोर्ट्स में फिर सवाल ये होता था कि क्योंकि इंटरनेशनल ट्रीटी मैकेनिज्म तो ऐसा कोई है नहीं, तो कस्टम्स जो है क्या उनकी बाइंडिंग नेचर है, क्या कस्टम्स को एडहेयर करना जरूरी है, फिर अगर पैसिफिक के अंदर एक कस्टम वहां पर अडॉप्टेड है और यहां पर अरेबियन सी के अंदर या यहां पर गल्फ के अंदर, क्या उस कस्टम की आपस में कोई सिमिलैरिटी है, तो बड़े इंटरेस्टिंग डिबेट्स ये हुए। और वही कस्टम्स जो हैं वो इवेंचुअली देवर ऑफ सम ऑफ देम देवर ऑफ सच बाइंडिंग नेचर कि देवर इनकॉर्पोरेटेड इन लॉ। फॉर एग्जाम्पल, अगर आज आपने रोम स्टैट्यूट का जिक्र किया, एक कॉन्टेक्स्ट में बहुत इसी कॉन्टेक्स्ट में बहुत इंपॉर्टेंट उसके ऊपर मैं आपकी तवज्जो दिलाना चाहूंगा कि अब पाकिस्तान ने रोम स्टैट्यूट साइन नहीं किया हुआ, इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट की यहां पर ज्यूरिसडिक्शन नहीं है, या किसी और मुल्क ने जिसने साइन नहीं किया हुआ वहां पर भी नहीं, लेकिन अगर वहां पर फॉर एग्जाम्पल जेनोसाइड हो जाता है और जेनोसाइड के अंदर राइट टू लाइफ वो मुकम्मल तरीके से उसकी कोई परवाह नहीं की जाती और जुल्म और बर्बरियत की इंतहा हो जाती है, तो क्या उस जेनोसाइड को इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट देख सकेगी, दुनिया की कम्युनिटी उसको एड्रेस कर सकेगी या नहीं कर सकेगी? ये अब राइट टू लाइफ जो है वो
ओरिजिनेट तो उसने कस्टमरी लॉ से किया है, लेकिन अब वो उसकी फोर्स ऐसी है कि अगर कोई मुल्क अगर उसमें उसने साइन भी नहीं कर रखा और ऐसी चीज होती है तो फिर सिक्योरिटी काउंसिल वो स्पेशल ट्रिब्यूनल्स बनाकर फिर भी वो मालिक के लोगों को प्रोसिक्यूट कर सकती है। और हमने वो देखा है बॉस्निया वाले सिलसिले में वो ट्रिब्यूनल्स बने, यूगोस्लाविया का और लीबिया का भी शायद नॉट अवेयर हो रहा है, तो ये फिर उसके उसके नतीजे भी होगा। तो आई होप आई हैव आंसर्ड योर क्वेश्चंस। और जी सरदार वजाहत नाम है, सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि मुझ जैसे बेशुमार नौजवान लोग आपको पसंद करते हैं, और जो आपने पिछले कुछ अरसे में जो अपना सूली जो आपने मौकफ अपनाया है, अब तो आप हमारी इंस्पिरेशन भी हैं। और जिस तरीके से आपने जिक्र किया कि जब बंदा किसी पोजिशन पर होता है तो बेशुमार प्रेशर्स से वो उसको गुजरना पड़ता है, हमने देखा हाल ही में इस प्रेशर से मैं समझता हूँ कि अब हर पाकिस्तानी जो है वो गुजर रहा है, तो किसी पोजीशन का होना जरूरी नहीं है। कि हमने देखा कि कैसे एक साबिक वजीर आजम अपनी ख्वाहिश के मुताबिक अपने ऊपर हमले की FIR नहीं दर्ज करा सकते, कैसे एक सेनेटर जो एक ट्वीट करते हैं और उनके ऊपर बेशुमार FIR, हालांकि हमने सुना है कि एक ऑफेंस पे आप एक ही FIR जो कटती है। तो मैं गुजारिश ये करना चाह रहा हूँ सर कि हमने ये पढ़ा है कि कोई भी बंदा कानून से बालातर नहीं है, लेकिन हमने देखा है कुछ मुकद्दर गाय हैं जो कानून से बालातर हैं, तो हम उनको कानून के शिकंजे में कैसे लेके आ सकते हैं? आपने जिक्र तो किया लेकिन आपने सोल्यूशन जो है वो नहीं बताया, इसका सोल्यूशन क्या है और बतौर यंग लॉयर हमें इसके लिए क्या करना है? रूल ऑफ लॉ, अगेन अ वेरी गुड क्वेश्चन। रूल ऑफ लॉ इसमें थोड़ा सा ऐड कर जस्ट 780 ये भी थोड़ा सा ऐड कर रूल ऑफ लॉ के ऊपर एक बड़ी इंटरेस्टिंग किताब है जो बर्तानिया के चीफ जस्टिस थे लॉर्ड बिंगम, उन्होंने रूल ऑफ लॉ के ऊपर लिखी है। इट्स अ वेरी इंटरेस्टिंग रीड, इजी टू रीड, जिस तरह अमूमन किताबें जरा भारी होती हैं कानून की उस तरह की नहीं है, और रूल ऑफ लॉ की एक बहुत मुकम्मल तारीख है उसमें कि किस तरह वो बर्तानिया में डेवलप हुआ। अब रूल ऑफ लॉ में उन्होंने एक बड़ी इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशन उन्होंने की, खुद उनका एक जुडिशियल बैकग्राउंड रहा, और वो ये थी कि जब आप एक्स्ट्राऑर्डिनरी प्रोसीजर्स अडॉप्ट करते हैं नॉर्मल अपने जुडिशियल सिस्टम से हटकर चीजों को एड्रेस करने के लिए, इस हद तक उन्होंने कहा कि जब आप स्पेशल कोर्ट्स भी बनाते हैं तो दैट इज ऑल्सो वायलेशन ऑफ रूल ऑफ लॉ, कि हर किसी को एक प्रोसेस होना चाहिए और उसी एक प्रोसेस के जरिए उसको इंसाफ मिलना चाहिए। कोई एक्स्ट्राऑर्डिनरी प्रोसीजर जब भी अडॉप्ट किया जाएगा तो इसका मतलब यह है कि आपका जो नॉर्मल जो प्रोसेस है, जो आपका स्ट्रक्चर है, जो आर्म टू डिलीवर जस्टिस है, इंस्टीट्यूशन टू डिलीवर जस्टिस है, वो काम नहीं कर रहा और आपको एक्स्ट्राऑर्डिनरी कोई चीज अडॉप्ट करनी पड़ेगी। हमारे यहां पर जो मुकद्दस गाय जिनको हम कहते हैं, उन उस मुकद्दस गाय के अंदर सिर्फ जो हमारे सिक्योरिटी के इदारे हैं वो शामिल नहीं है, उसके अंदर जुडिशरी भी शामिल है। और मैं आपको एक तवज्जो दिलाता हूं कि आज से चंद महीने पहले पब्लिक अकाउंट्स कमेटी, ये पार्लियामेंट की एक कमेटी होती है जिसका फंक्शन होता है कि जहां पे भी टैक्स पेयर का पैसा जा रहा है उसके ऊपर नजर रखे और उसके ऑडिट्स करती जाए। तो मेरे दोस्त नदीम अजल चंद साहब, वो भी मैंने पे मेरे साथ थे आपको याद तो वो पैक के चेयरमैन थे, और उन्होंने रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को खत लिखा, और खत में उन्होंने ये लिखा कि जनाब जरा रजिस्ट्रार साहब तशरीफ ले आइए, रिकॉर्ड्स मुतलका ले आइए, हम जरा इस चीज को देखना चाहते हैं कि कितने टैक्स पेयर का पैसा किस तरह इस्तेमाल हो रहा है। और आगे से जवाब आया कि ये आप इंडिपेंडेंस और जुडिशरी के अंदर मुदाखलत कर रहे हैं, हम आपको ऐसा कोई चीज नहीं देंगे। पाकिस्तान की एक अनफॉर्चुनेट ट्रेजेक्ट्री रही है, और उस अनफॉर्चुनेट ट्रेजेक्ट्री में जो मुकद्दस गायें जो शुरू में नहीं थी वो मुकद्दस शायद काफ थे, उससे बड़े होते होते वो फिर अब मुकद्दस गाय बन चुकी हैं, उसमें हमारी हिस्ट्री का एक बड़ा रोल रहा है।
हमने उस अनफॉर्चुनेट हिस्ट्री में कायदे आजम की बहन को इस मुल्क के अंदर गद्दार करार होते हुए देखा, हमने उस तारीख में तहरीक पाकिस्तान के जो कारकुन थे, जो पाकिस्तान बनाने में जिनका किरदार रहा, उनको हमने गद्दार होते देखा है। हमने एब्डो के जरिए 6,000 के करीब वो लोग जिनका सियासत से किसी भी तरीके से वास्ता रहा अयूब खान के दौर में, उनको नाअहल होते देखा है। कि वो कभी गूगल कीजिए, वो एब्डो निकालिए या लाइब्रेरीज में जाकर निकालिए, द चॉइस वॉज वेरी सिंपल। अगर आपका सियासत से ताल्लुक रहा है तो आप प्रिजम्पशन ये है कि आप करप्ट हैं, एंड देयरफॉर कि आपको आप वॉलंटरीली अगर अपनी उससे रिजाइन कर दें, अदरवाइज एब्डो से आपको फारग कर दिया जाएगा। एंड दे वर वेरी एंड दे वेरी ऑनरेबल पॉलिटिशियंस एट दैट टाइम, कि जिनको कोई उन्होंने कहा ठीक है हम एक्सेप्ट करके साइड पे हो जाते हैं। एंड देयर वर सम पीपल हु स्टूड अप एट दैट टाइम, उनमें एक हुसैन शहीद सुरवर्दी साहब थे, वो बंगाल में उनका जो मुस्लिम लीग बनाने के हवाले से जो किरदार था, बंगाल के चीफ मिनिस्टर थे, जो तहरीक पाकिस्तान में उनका किरदार था, और हमने उन सारे लोगों को अपने हाथ से जाया किया। उनकी एक फेमस एक लाइन थी, और वो वेस्ट पाकिस्तानी की इस जानब तवज्जो दिलाते रहते थे कि खुदा को खौफ करो कि ईस्ट पाकिस्तान में सूरत हाल इस हद तक खराब हो गई है, द ओनली कनेक्शन दैट वेस्ट पाकिस्तान हैज विद ईस्ट पाकिस्तान इज PIA एंड माई सेल्फ। तो हमारी उस तारीख में शेख मुजीब साहब, आप उनकी तस्वीरें गूगल करें, देखें कि आपको वो मोहतरमा फातिमा जिन्ना की कैंपेन में उनके साथ खड़े नजर आएंगे। हमने अपनी इस तारीख के अंदर लोगों को हम पुश करके उस जगह पर हमने पहुंचाया जहां पर हमने बड़ा नुकसान उठाया। और जो मैं कह रहा था कि गुफ्तगू जारी रहनी चाहिए कि उस हारे हुए पाकिस्तान को, टूटे हुए पाकिस्तान को एक आईन दे दिया एक शख्स ने, आप उनकी पॉलिटिक्स से डिसएग्री कर सकते हैं, यू हैव द राइट टू डिसएग्री विद हिज पॉलिटिक्स, बट यू कांट टेक अवे कि उनसे कि जो उन्होंने ये एक पाकिस्तान के लिए जो उन्होंने किया, जुल्फिकार अली भुट्टो, और फिर 6 साल बाद उनके साथ क्या किया, और फिर उस पूरी तारीख में से गुजरते हुए मेरे ख्याल से एक जो इसमें सबसे एक अच्छी मोमेंट थी लॉयर्स मूवमेंट, बहुत से लोग तो ये होप कर रहे थे कि उसके नतीजे में हमारी जो जुडिशरी है वो उन प्रेशर से आजाद होगी, माशरे के अंदर इंसाफ करेगी, लेकिन हमने फिर फौरन देखा कि किस तरह वो हमारी जुडिशरी गलत फैसले करके पॉलिटिक्स के अंदर इन्वॉल्व होके कि उन्होंने कितना इस मुल्क की सियासत को नुकसान पहुंचाया, और फिर जस्टिस मरहूम वकार सेठ साहब एक शाइनिंग एग्जांपल, उन्होंने उस वो भी उस केस में पीछे नहीं हट रहे, एक एक प्रेसिडेंट सेट उन्होंने किया आर्टिकल 6 की एप्लीकेशन के हवाले से, लेकिन फिर सब्सिक्वेंटली जिस तरीके से उस जजमेंट को हमारी जुडिशरी ने खुद ही उसको अंडरमाइन किया, वो भी हमारे सामने। तो कॉन्वर्सेशन इंपॉर्टेंट है, कॉन्वर्सेशन जारी रहनी चाहिए। ये तारीखी एक पस मंजर है, और आप और मैं जब तक ये गुफ्तगू करते रहेंगे कि इस मुल्क में मुकद्दस गाय कोई नहीं होनी चाहिए और इक्वल एप्लीकेबिलिटी ऑफ लॉ होनी चाहिए, चाहे वो जुडिशरी, चाहे वो जजेस हों, चाहे वो जनरल्स हों, चाहे वो सियासतदान हों, चाहे वो उनका ताल्लुक मीडिया से हो, तो ये एक ख्वाहिश है हमारी और इसके लिए हम तगोदौ करते रहेंगे। थैंक यू सो मच सेंटर मुस्तफा वास्कोकर साहब, आपने बहुत इनलाइटन गुफ्तगू की हमारे बच्चों के हवाले से। दैट्स ऑल जी, 2 वीक्स का कोर्स था,
बहुत अच्छे आप यहाँ आपने लोगों को सुना और आई होप और जो मैंने पहले भी आपसे कहा कि आज हमने आपके लिए हमारी पूरी लीडरशिप आपके सामने है, तमाम डिस्ट्रिक्ट बार के हमारे प्रेसिडेंट साहब मौजूद हैं, सेक्रेटरी मौजूद है, पूरी कैबिनेट मौजूद है, हाईकोर्ट बार की कैबिनेट पूरी मौजूद है, बार काउंसिल पूरी मौजूद है, आपके इंट्रैक्शन के लिए इनको हमने मदू किया आज। और अब नेक्स्ट वीक या विद अ वीक और सो हम आपको कॉल करेंगे इंटरव्यू के लिए और आई होप कि जो कुछ आपने यहाँ मैंने पहले भी आपसे कहा कि हमारी कोई एक एक्सरसाइज सुटाइड नहीं होनी चाहिए, यू आर मतलब आप लकी इनफ के ऐसा एटमोसफियर हमें कभी नहीं मिला जो ट्रेनिंग का जितने अच्छे देखे ना आज मुस्तफा साहब ने ह्यूमन राइट्स के हवाले से बहुत कमाल की गुफ्तगु की और इस तरह हमारे मुकर्रीन आते रहे, आपको हर लॉ के हवाले से हर सब्जेक्ट के हवाले से आपको उन्होंने इनलाइटन किया। तो वी होप कि जब आप आएंगे और ये सारे का सारा मकसद हमारा क्या था, आपने भी टाइम लगाया, हमारे दोस्तों ने लगाया, हमारे जो रिसोर्सेज हैं बार काउंसिल के वो भी हमने आपके हवाले किए, मकसद सिर्फ ये है कि हम अच्छे लॉयर्स प्रोड्यूस करें, हम एक अच्छा आपको एक अच्छी वर्किंग कंडीशन यहाँ दें हम लोगों को, जो जो अल्टीमेट जो हमारा जो बेनिफिशरी है वो तो लिटिगेंट है, हम तो बेनिफिशरी नहीं है, हम तो पार्ट ऑफ हम तो प्रिटेंड करते हैं कि हम सिस्टम के बेनिफिशरी हैं लेकिन सारे सिस्टम के बेनिफिशरी वो लोग हैं जो आपको इंगेज करेंगे। तो हम जो सारे लेक्चर हमारे मौजूद हैं आईबीसी की वेबसाइट पे, अगर किसी का मिस हुआ वो आप देखिए, आज मुस्तफा साहब ने किया, इससे पहले हमारे 12-11 लेक्चर हुए। हम जब आप आएंगे हम आप इंटरव्यू के लिए तो ये खत्म हो गया, मैंने आपसे अर्ज किया था कि द डेज आर गॉन नाउ, ये हो नहीं सकता कि दो कमाल के बच्चा एक हो जिसने 20 में से 20 क्वेश्चन का जवाब देगा और दूसरे बच्चे को कहेगा जी मैंने वो 40 जजमेंट नहीं पढ़ी। मैं बार बार आपसे कहता हूं कि हमने एक डेढ़ महीना लगाया वो 40 जजमेंट सुप्रीम कोर्ट की आपके लिए इकट्ठी की ताकि आपका एक नो आओ का सिचुएशन बन जाए कि आपको पता लगे कि कानून किस तरफ जा रहा है, वो पढ़िए बार बार पढ़िए, जो दरमियान में टाइम रह गया आपको एक हफ्ते का या डेढ़ हफ्ते का हम आपको कॉल करेंगे इंटरव्यू के लिए, तो वो सारे करिए और वो सारे नोट्स जो आपने लिए होंगे, मैंने आपके पहले भी मैंने आपने लेक्चर दिया मैंने आपसे कहा था कि वो नोट्स लें और आपने लिए होंगे, तो आई होप कि आपने इसको एंजॉय भी किया होगा, आपने बहुत सारी लर्निंग की होगी। मैंने उस दिन भी कहा कि सच्ची बात यह है कि ये इस तरह का माहौल हमें कभी नहीं दिया बार कौंसिल में, आज ही पंजाब बार कौंसिल चले जाएं वो कहते हैं पंजाबी में जी के बस वो पाजी को भी मार दो, हम वो भी नहीं मारेंगे, हम एक इदारा है इसको बनाएंगे और जब आप हमारे फ्यूचर के जजेस हैं, हमारे पार्लियामेंटेरियंस हैं, आप हमारे लॉयर्स हैं, आप हमारे हर जो देखे ना सब लोग यहाँ से जाते हैं, तो आपसे आपका बहुत शुक्रिया, ये सारे हमारे जो कैबिनेट्स हैं डिस्ट्रिक्ट कोर्ट की हाई कोर्ट की इनका बहुत शुक्रिया इन्होंने टाइम निकाला और आप वो सारे चीजें एक हफ्ते में उसको आप गो थ्रू कीजिए, दोबारा उसको फ्रेश कीजिए, जब यहाँ आप इंटरव्यू के लिए आएंगे हमारा पैनल बैठेगा आपको हम वो चीजें पूछेंगे और वो 40 जजमेंट में फिर बार बार आपसे कहता हूँ वो जरूर करिए, ये ऐसा ना हो कि आप कहें जी मैं वो देख नहीं सका, मैंने आप तमाम लोग हम अक्सर ये कहते हैं कि बच्चे की जी हमें पता नहीं था, वो सारी मौजूद है हमारी बार काउंसिल की वेबसाइट पे, वो 40 की 40 सुप्रीम कोर्ट जजमेंट वो मौजूद है। तो आपका बहुत शुक्रिया, आपने बहुत पेशेंस दी, आपने बहुत अच्छे देखे आज बहुत अच्छे क्वेश्चन हुए हर हवाले से, तो आपने इस तरह हमारे जितने भी बाकी लोग आते रहे उनको आप क्वेश्चन करते रहे, तो ये डिबेट का सिलसिला इंशाल्लाह ताला जारी रहेगा। आप तमाम हजरात का खवातीन का हमारे जो गेस्ट हैं यहाँ सबका बहुत शुक्रिया और थैंक यू सो मच। जी बैठी करी मेरी नहीं खड़े हो गए बात करी करी नहीं क्वेश्चन नहीं है वो है सर फर्स्ट ऑफ ऑल एंड आई एम स्पीकिंग ऑन बिहाफ ऑफ मोस्ट ऑफ द ऑडियंस थैंक यू वेरी मच फॉर ऑर्गेनाइजिंग सच अ कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स और कि मैं दिल से कह रहा हूँ सर कि इट्स बीन आफ्टर अ वेरी लॉन्ग वाइल हमने 3-5 साल लॉ पढ़ा लेकिन इतना इंगेजिंग इतना इंटरेक्टिव सेशन सो हैट्स ऑफ टू यू एंड एंटायर टीम। सर सर आपने जो ओपनिंग प्लीज प्लीज थोड़ा सा तवज्जो सर आपने ओपनिंग में जो टोन सेट की थी रिगार्डिंग द कोड ऑफ कॉन्डक्ट और हमारे ऊपर जो रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है एज एडवोकेट्स ऑफ लॉ पीपल हु आर रिस्पॉन्सिबल टू अपहोल्ड द प्रिंसिपल ऑफ लॉ एंड प्रमोट दैट तो वो बड़ा ज़बरदस्त था सर दैट वॉज वेरी अनयूजल क्योंकि वो उस परसेप्शन को जो वकला जैसे खोकर साहब ने बात की मुकदस गाय का एक रूप कुछ एक फैक्शन है जो कि वो भी ढाते जा रहे हैं वो उसको बड़ा आपने ज़बरदस्त एड्रेस किया। अब हमारा जैसे छोटी छोटी चीज़ें हमने यहाँ लॉयर्स को देखा आते हुए भी यानी ये फ्यूचर लॉयर्स हैं जिस जगह पे लगा हुआ है नो स्मोकिंग
है वहाँ फ्रीक्वेंटली स्मोकिंग है, जिस जगह पे लिखा है नो पार्किंग क्योंकि आपने काला कोट पहन लिया है, आप सिग्नल को ब्रेक कर रहे हैं, तो एक दो जुमले सर अगर उसको दोबारा कहते हैं कि कोड ऑफ कंडक्ट। देखिए मैंने उसे भी कहा कि 2015 के बाद आप पहले हुआ करता था, आप बाहर के क्लचेस में थे जब आपको प्रोफेशनल मिसकंडक्ट की बात होती थी। हमने बहुत एक्सपीरियंस हुआ हमें ये लॉयर्स मूवमेंट का, ये जो हम इसको बहुत प्रेज भी करते हैं लेकिन इसके बहुत आफ्टर शॉक्स हुए हमारे हमारे उस पर। और ये बार काउंसिल मैंने उसने भी आपसे कहा कि हम डिसिप्लिन एक्शन ले रहे हैं, वो जो लोग जो हाईकोर्ट की स्टॉर्मिंग में थे, ये मैंने उसने भी आपसे कहा हम आपके साथ होंगे, हम आपको लाइसेंस देने में बहुत टाइम दे रहे हैं, आपके आपका कंडक्ट या आपने जो लेक्चर्स दिए आपको उसके बाद इंटरव्यू होगा, लेकिन ये देने में टाइम लगेगा, ये देने में बिल्कुल टाइम नहीं लगेगा। हम बिल्कुल भी नहीं चाहते, हम वो लाहौर वाली बार इस बार को नहीं बनाना चाहते, हम ना बनने देंगे इस बार। जब मुझे नहीं पता मेरी कितनी जिंदगी है, लेकिन जब तक हमारे दोस्त हैं हमारा कंसेंसस इस हवाले से है कि हम आपको कभी ये नहीं करना चाहेंगे कि आप कल कोर्ट पहुंच जाए कह जी कि मेरा कम टू फ्लान कोर्ट ब्रदर लॉयर है उसने प्लॉट पे कब्जा कर दिया तो आप वहां पहुंचे, हम नहीं अलाउ करेंगे। तो ये लॉ में है, सुप्रीम कोर्ट के बाद चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के बाद अगर 100 मोटर पावर्स हैं वो सिर्फ बार काउंसिल के पास है। आपका एवरी कॉन्डक्ट विद इन 24 आवर्स 7 डेज अ वीक जहां जहां भी आप होंगे बार वो गेज कर सकती है, वो बार गेज करेगी। इसलिए ये पॉजिटिव मैंने आपसे अर्ज किया था कि मैंने कभी भी आज तक 32 सालों में कोई मैंने नाम मैंने बहुत सारी मुझे राइट थे सूट फाइल करने के लिटिगेशन करने के मैंने अवॉइड किया। अवॉइड कीजिए अपनी लिटिगेशन को, अवॉइड कीजिए अपने रिश्तेदारों को। तो ये अब बिल्कुल नई बार काउंसिल है, नई बार बन रही है, कोई आपका ताल्लुक नहीं है पॉलिटिक्स से। आप अपने सीनियर्स हैं और आप जरूर दें आधा घंटा 15 मिनट 20 मिनट आप दिन में जरूर दें, लेकिन ये कोई काम नहीं है कि आप सारा दिन आप अपने सीनियर के लिए सियासत करें। सियासत के लिए बहुत टाइम होगा आपको, ये लर्निंग का टाइम है, इसको ग्रेस्ट कीजिए और ये मौके बार बार आपको अब ये जो लेक्चर आपके हुए ये फिर आपको नहीं होंगे। तो जिन दोस्तों ने इसको ग्रेस्ट किया वो उनको बहुत अच्छा लगेगा। तो इंशाल्लाह ताला जी बिल्कुल बार काउंसिल में कोई हमारी ना किसी के फेवरेट है और ना ये नहीं होगा कि बच्चे को काम उसने उसको आता ना हो, क्वेश्चन ना आते हो तो हम कहें जी कि सवाल वाज फोकस साहब ने फोन किया कि मेरा भांजा जी भाई साहब इसे कर दो, हम नहीं करेंगे, बिल्कुल नहीं करेंगे, हम नहीं किया। इसी तरह डिसिप्लिनरी मामला में भी हमने बहुत सारे लोगों के लाइसेंस मनसूख किए। आप जो सस्पेंशन की बात करते हैं हमने मनसूख किए बहुत सारे लोगों के जो ग्रॉस मिसकंडक्ट होते हैं। इसलिए हम देखें ना हम लोग आप पे ट्रस्ट करते हैं, किसी एक ले मैन को क्या पता कि मेरा वकील क्या करने जा रहा है, वो कभी दूसरे वकील से मिल जाता है, वो कभी जज के नाम के पैसे ले जाता है, वो कभी। तो ये हम वॉच कर रहे हैं और करते रहेंगे। थैंक यू जी, थैंक यू सर, थैंक यू वेरी मच।